हेलो गाइस, क्या हाल चाल है आप लोगों के। मैं हूँ डार्बी द बिल्ली यानी कैट। और आप लोगों की ज़िंदगी कैसी गुजर रही है? मेरी तो बड़ी अच्छी गुजर रही है। मैं तो खाती हूँ, पीती हूँ, सोती हूँ और इंजॉय करती हूँ। और आप सुनाइए, आप क्या करते हैं आजकल? देखेंगी, मैं तो बस बैठी रहती हूँ, कभी खा लेती हूँ, कभी सो लेती हूँ और फिर अपने मज़े में ज़िंदगी मेरी गुजर रही है। बस मैं चाहती हूँ कि आप लाइक करें, फॉलो करें और सब्सक्राइब करें ताकि मुझे रोज़ आप देख सकें।